नमस्कार मु आज आपन सहित गोटे नुआ टिप्स सेयार करने जाऊँगी। जदि आपण घरे छोट छुआ को थंडा किंबा काश लगी रोचे तो आपण कौन करेंगे जो बड़ जुआणी पत्र एवं तुलसी पत्र को लेकिन बाटी नेबे बाटिक तार रस बाहर करने भल भाव चिपुड़ी पानी देवेनि से रस को बाहर कलापर टे गरम करने गैस गरम करके गरम करने गरम हो गला से टिके लुण पकईकी ताकू गोले ने गोलैला आपण दिन को 3 थर करिकी बड़ लोक हूँ छोट लोक हूँ छोट पिला आपण दे पारे 3 थर बहुत ही काम दिए। से पत्र को आपण काढ़ा करके भी पी पारे बहुत जल्दी कफर पिला रिलैक्स मिल पार दिन को 3 थर दे पारे।